नमस्कार आदाब सत श्री अकाल जय भीम जय सबदान नमो बुद्धाय वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। जनता की कचहरी विच तुसी साडा चैनल समाजिक हलचल चैनल नूं लैके मैं हाजिर होया हाँ जी, जिन्हां नूं तुसी पहला भी बहुत माण सत्कार प्यार आशीर्वाद बख्शिया, इस तरह ही बखते रहना। तो मैं हाँ तुहाडा दोस्त बलविंदर सिंह शेरगिल। बड़ी दुख की गल है वीरो, एक सोशल मीडिया से ना वीडियो वायरल हो रही है जिदे विच काफ़ी सट्टां लगियां हुई ने कबीर नूं, ते वो वीडियो मैं सब तो पहला चलावांगा। ਤਾਂ ਗੱਡੀ ਬਰਾਬਰ ਲਾ ਕੇ ਮੱਗਰ ਸਿੰਘ ਦੇ ਲੜਕੇ ਨੇ ਦਮਨ ਜੀ ਦੇ ਸਿਰ 'ਚ ਰਾੜ ਮਾਰੀ ਤਾਂ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਡਿੱਗ ਪਿਆ। ਡਿੱਗਣ ਸਾਰ ਰਾਮ ਕਰਨ ਕਣਕਾਂ ਬੀਜੀ ਭੱਜ ਲਿਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੋਨਾਂ ਨੂੰ ਬੂਟਾ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਦਮਨਜੀਤ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਹੀ ਢਾਹ ਲਿਆ ਅਤੇ ਕੁੱਟਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤਾ, ਰਾੜਾਂ ਨਾਲ, ਹੱਕੀਆਂ ਨਾਲ, ਡਾਂਗਾਂ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁੱਟਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤਾ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਘੜੀ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਕਾਰ 'ਚ ਲੱਦਣ ਲੱਗੇ ਤਾਂ ਮੱਗਰ ਸਿੰਘ ਆ ਗਿਆ। ਮੱਗਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਕਿਹਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਕੁੱਟੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਕੁੱਟਿਆ ਅਤੇ ਫਿਰ ਗੱਡੀ 'ਚ ਸੁੱਟ ਕੇ ਘਰੇ ਲਿਆਂਦਾ ਗਿਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਉਲਟਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅੰਦਰੋਂ ਚੌੜੀ ਪੱਤੀ ਵਾਲੇ ਗੜਾਸੇ ਲਿਆ ਕੇ ਦਿੱਤੇ, ਅੰਦਰੋਂ ਚੌੜੀ ਪੱਤੀ ਨੇ ਕਰਵਾਨਾ ਲਿਆ ਕੇ ਦਿੱਤੀਆਂ। ਅਤੇ ਦਮਨਜੀਤ ਦੱਸਦਾ ਅਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਉਹਦਾ ਲੜਕਾ ਮੱਗਰ ਤਾਂ ਮੇਰੀ ਛਾਤੀ 'ਤੇ ਬਹਿ ਗਿਆ ਅਤੇ ਮੈਨੂੰ ਜਾਤੀ ਸੂਚਕ ਸ਼ਬਦ ਬੋਲਣ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੰਨਾਂ 'ਤੇ ਪੜਦੇ ਪਾੜੂੰਗਾ, ਅੱਗੇ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਨਸਲ ਵੀ ਸਾਡੇ ਬਾਹਰ ਮੂਹਰੇ ਨਹੀਂ ਆਊਗੀ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਬਰ ਆ ਇਹ ਕੋਈ ਮੱਧਯੁਗੀ ਦਾ ਜ਼ਬਰ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾ ਰਹੇ, ਇਹ ਅੱਜ ਦੀ ਹੋਈ ਘਟਨਾ ਗੀ, ਅੱਜ ਦੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਹੋਈ ਘਟਨਾ ਗੀ। ਇੱਥੇ ਦੇ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਭਾਈਚਾਰਾ ਗਾ, ਇੱਥੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਏਕਤਾ ਗੀਤ, ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਤਾਂ ਇਹ ਜਾਤ ਪਾਤੀ ਜ਼ਬਰ ਸਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਗਾ ਕਿ ਕਿੰਨਾ ਜਾਤੀ ਜ਼ਬਰ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਆ। ਸਰਪੰਚ ਦੇ ਪੂਰਾ ਧੌਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੱਲਾ ਅਤੇ ਹੰਕਾਰ ਇੰਨਾ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਇੰਨਾ ਭੱਦਾ ਸ਼ਬਦੀ ਬੋਲਿਆ ਉਹਨਾਂ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕੀਤਾ ਸਰਪੰਚ ਕਹਿੰਦਾ। ਮੈਂ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ, ਦੇਖੋ ਵੀਰੋ ਤੁਸੀਂ ਜਾਗ ਜਾਓ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਗਰੂਕ ਹੋਣਾ ਪਊਗਾ, ਆਪਦੀਆਂ ਮਰੀਆਂ ਜ਼ਮੀਰਾਂ ਨੂੰ ਜਗਾ ਲਓ, ਨਹੀਂ ਇਹ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਚੱਕ ਚੱਕ ਕੇ ਵੱਢਣਗੇ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ। ਸੁਣ ਕੇ ਵੀ ਹੈਰਾਨੀ ਹੋਊਗੀ ਕਿ ਜਦੋਂ ਬੂਟਾ ਸਿੰਘ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਅਲਵਿਦਾ ਆਖ ਜਾਂਦਾ ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮ੍ਰਿਤਕ ਡੈੱਡ ਬੋਡੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮਤਲਬ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੀ ਜਾਂਦੀ ਆ ਤਾਂ ਸਿੱਧੀ ਮਤਲਬ ਹੈਗਾ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਦਿਖਾਉਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਜਾਂ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਤੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਾਉਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਸਿੱਧਾ ਸਵਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਡੈੱਡ ਬੋਡੀ ਲਿਆਈ ਜਾਂਦੀ ਆ ਔਰ ਪੁਲਿਸ ਦੀ ਗੱਡੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਮਤਲਬ ਲਈ ਹੈਗੀ ਆ ਉੱਥੇ ਉਹਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਕਿ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਸੰਸਕਾਰ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਕੰਮ ਆ ਜਿਹੜਾ ਨਿਬੇੜਾ ਜਾਵੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮਤਲਬ ਉੱਥੇ ਸਵਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਡੈੱਡ ਬੋਡੀ ਉਹ ਖਿੱਚ ਕੇ ਲਿਆ ਕੇ ਸ਼ਾਜਲੀ ਥਾਣੇ ਦੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖ ਕੇ ਅਤੇ ਫਿਰ ਕਿਤੇ ਜਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਐਸ ਸੀ ਐਸ ਟੀ ਅੱਗ ਲੱਗਦਾ, ਇਹ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾ ਸਕਦੇ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਅੱਖ ਦਾ ਟੀਰ ਆ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕਿਸ ਰੂਪ ਤੱਕ ਚਲਦਾ। ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਚਾਹੇ ਸੱਤਾਧਾਰੀ ਕੋਈ ਵੀ ਧਿਰ ਹੋਵੇ, ਪਰ ਜਿੱਥੇ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਇੱਥੋਂ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਵਰਗ ਨਾਲ ਧੱਕੇਸ਼ਾਹੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ ਉੱਥੇ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਮਹੀਨੇ ਹਰ ਹਫ਼ਤੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰਦੀ ਹੈ। ਕਦੇ ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਕਣਕ 'ਚ ਵੜਦਾ ਅਤੇ ਉਦੋਂ ਅਤੇ ਉਹਨੂੰ ਇੰਨੀ ਭਿਆਨਕ ਕੁੱਟ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਬੱਚਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਮੌਤ ਦੀ ਲੜਾਈ ਲੜਦਾ। ਕਦੇ 11 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਧੀ ਦੇ ਨਾਲ ਬਲਾਤਕਾਰ ਹੁੰਦਾ ਅਤੇ ਕਦੇ ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਤਾਜ਼ਾ ਘਟਨਾ ਵਾਪਰੀ ਹੈ ਪਿੰਡ ਗੁੱਜਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਬੱਕਰੀਆਂ ਚਾਰਨ ਵਾਲੇ ਆਜੜੀ ਜਦੋਂ ਆਪਣੀ ਬੱਕਰੀ ਦੀ ਤਲਾਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਧਨਾੜ ਦਾ ਕੁੰਡਾ ਖੜਕਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇਹ ਦੇਖਣ ਦੇ ਲਈ ਕਿ ਸਾਡੀ ਬੱਕਰੀ ਕਿਤੇ ਇੱਧਰ ਨਾ ਆ ਗਈ ਹੋਵੇ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੁਟਾਪਾ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਚੜਿਆ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਨੌਜਵਾਨ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਜੰਗ ਹਾਰ ਜਾਂਦਾ ਉਸ ਮੌਕੇ 'ਤੇ। ਅੱਜ ਸੰਗਰੂਰ SSP ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਆਗੂ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਲੜਾਈ ਲੜ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਸੁਰਜੀਤ ਪਾਤਰ ਦੀਆਂ ਲਾਈਨਾਂ ਬੋਲੀਆਂ ਤਾਂ ਹਾਲਾਤ ਇਹੀ ਨੇ ਕਿ ਸਭ ਕੁਝ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ, ਫਿਰ ਵੀ ਇਨਸਾਫ਼ ਲੈਣ ਲਈ ਧਰਨੇ ਲਾਉਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਵੀ ਇਨਸਾਫ਼ ਲੈਣ ਲਈ ਇਹਨਾਂ ਦਫ਼ਤਰਾਂ ਦੇ ਗੇੜੇ ਲਾਉਣੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ। ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਆਗੂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਅੰਦਰ ਕੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਹੈ, ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਗੱਲਬਾਤ। ਬਾਈ ਜੀ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਅਤੇ ਜਥੇਬੰਦੀ ਦਾ ਨਾਮ? ਮੈਂ ਲਖਵੀਰ ਸਿੰਘ ਲੌਂਗਵਾਲ, ਸੂਬਾ ਜਨਰਲ ਸਕੱਤਰ ਕ੍ਰਾਂਤੀਕਾਰੀ ਪੇਂਡੂ ਮਜ਼ਦੂਰ ਯੂਨੀਅਨ ਪੰਜਾਬ ਜੀ। ਅੱਜ ਜਿਹੜੀ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨੀ ਇੱਕ ਗੁੱਜਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿੰਡ ਗੁੱਜਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਹੀ ਘਿਨਾਉਣੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਹਰਕਤ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਦਿਲ ਨੂੰ ਦਹਿਲਾ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਘਟਨਾ ਜਿਹੜੀ ਵਾਪਰੀ ਆ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਇਹ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ ਆ, ਗੁਰੂਆਂ ਪੀਰਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਆ, ਜਿੱਥੇ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਸਿੱਖ ਫਿਲੋਸਫੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਥੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਬਰਾਬਰ ਸਮਝਿਆ ਜਾਂਦਾ, ਪਰ ਉਸ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਘਟਨਾਵਾਂ ਵਾਪਰਨੀਆਂ ਤਾਂ ਸ਼ਰਮ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਸਿਹਰਾ ਉਹ ਨੀਵਾਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। ਅਤੇ ਇਹਦੀ ਤਾਜ਼ਾ ਮਿਸਾਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਪਿੰਡ ਗੁੱਜਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦਲਿਤ ਭਾਈਚਾਰੇ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਜਿਹੜੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨੇ ਆਪਦੀ ਬੱਕਰੀ ਗੁੰਮ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਬੱਕਰੀ ਦੀ ਭਾਲ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰੇ ਨਾ ਚਲੀ ਗਈ ਇੱਕ ਧਨਾੜ ਦਾ ਜਦੋਂ ਉਹ ਕੁੰਡਾ ਖੜਕਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਦੀ ਗੱਲ ਪੁੱਛਣ ਦੀ ਬਜਾਏ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਉਂ ਆਏ ਹੋ, ਕਿਵੇਂ ਆਏ ਹੋ, ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਸ ਕਰੂਰਤਾ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਨੂੰ ਕੁੱਟਿਆ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਮਾਰਿਆ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਸਾਥੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜਾ ਬੂਟਾ ਸਿੰਘ ਨਾਂ ਦਾ
वो अपनी जिंदगी की जी जंग हर जाता तो दूजा जिंदगी तो मौत की लड़ाई दमनजीत अज पटियाले के हस्पताल के इलाज के अधीन आ तीजा साथी है जरा उन्होंने उस मतलब जी कुट के भजन के सफल हो जाता तो इनू लैके पिछले दिनों के अंदर ही पुलिस ने मतलब दोषियों के उत्ते कतल का जो मुकदमा तो दर्ज कर लिया पर एस सी एस टी एक्ट की जी धारा गई जी उन्होंने मतलब जी मिसाली सज़ा दवाने बहुत कारगर होनी थी। अज एस एस पी साहब मिलो कि मुख्य मंगा ने बारे दसो तो एस एस पी का जो रवैया तुम्हें किमें लगे अज जी मुख्य मंगा तो यही ने कि दोषियों के उत्ते एस सी एस टी एक्ट भी लग गया जोड़िया वर्णियां धारावान ने भी सारिया लग चुकी ने कि अज संगरूर के एस एस पी साहब संगरूर दनतक जमहूरी जथेबंदियों के वालों एक बड़ा डेपूटेशन है जरा मिलया गया बेशक जोड़िया दोषियों के उत्ते एस सी एस टी एक्ट की जी धारा लग चुकी है बनदियां धारावान ने जोड़ियां होर भी लग चुकी है पांच बंद की अरैसट भी हो चुकी है पर अज फिर ये सवाल खड़ा होंगे कि अब डेपूटेशन किस गल मिल गया यह डेपूटेशन इस गल के लिए अज एस एस पी साहब मिल गया कि जे बाकी जड़े रेंदे ने इस क्राइम के जो दोषी ने उन्होंने फौरी जरा गिरफ्तार किया जाए तो जोड़े होर मृतक की जी बूटा सिंह की भैन के रामकरण के बयान ने जोड़े वो दर्ज किए जाए तो ये ही जी मंग की गई है कि एस सी एस टी एक्ट के अधीन जी परिवार को एक मुआवजा मिलना होंगे कंपनसेशन मिलती होंगी है वो पहली किस्त जी फौरी है जी और मतलब जारी की जाए तो ये ही जरा दमनजीत आ पटियाला रजिंदरा हस्पताल के अंदर आपकी जिंदगी की लड़ाई लड़ रहा जरा वे जो मतलब जो खर्चा है वो इलाज का जो सारा खर्चा वो सरकार करे तो दोनों परिवारों दस दस लख रुपये का मुआवजा जरा दिता जाए तो ही मतलब इन्होंने दोनों परिवारों को जी हैगी सरकारी नौकरी है जी दी जाए तो जरा मौड़ा पिंड का सरपंच आ जरा दोषियों के नाल रल के उन्हें क्राइम किया तो वो सरपंची उत्तों जो डिसमिस किया जाए इन तमाम मंगा को लैके अब एस एस पी साहब जो डेपूटेशन आया गया तो एस एस पी साहब ने मतलब जोड़ा सूँ पूरन डेपूटेशन जरा भरोसा दवाया कि इन सारे कासे के उत्ते जिस क्रूरता के रूप के अंदर क्राइम होया तो असी भी बहुत संजीदगी के नाल कम कर रहे हैं और जे परिवार को मुआवजे वाली आलाज वाली आ जी होर कंपनसेशन वाली डी सी साहब के थ्रू जो प्रोसैस के जी सारी गलबात है जी चल रही है तो जल्दी जरा संगरूर मुख्यमंत्री का इलाका है हालांकि पुलिस वालों कार्रवाई हुई है केस दर्ज हुए ने गिरफ्तारियां हुई ने फिर तो क्यों लगता है कि इन मंगों पहला ही क्यों नहीं ऐड किया गया ये मतलब जी है सुन के भी हैरानी होगी कि जदों बूटा सिंह दुनिया को अलविदा आख जाता तो वो जी मृतक डेड बॉडी है जी मतलब लेके आती जाती है तो सीधी मतलब है परिवार को मुँह दिखाने की बजाय ज परिवार को मतलब दर्शन कराने की बजाय सीधा सिव्या के जी डेड बॉडी लियाई जाती है और पुलिस की गड्डी है जी मतलब जी है उत्थे उन्होंने लेके जाए कि जल्दी तो जल्दी संस्कार करके काम आ जाना निबेड़ा जाए पर उत्थे क्रांतिकारी पेंडू मजदूर जी ने होर जथेबंदियों ने आगू उत्थे पहुंचे आ जिन्हां ने मतलब उत्थे सिव्या के जी डेड बॉडी खिंच के लिया के शाजली थाने के अगे रख के तो फिर कितने जाके जो एस सी एस टी एक्ट लगता इतों असं अंदाजा ला सकते कि इतों के कानून की अखदा टीर आ जरा किस रूप तक झलकता है। सर अपना नाम तो जथेबंदियों नाम मेरा नाम बलबीर लौंगवाल जिला प्रधान डेमोक्रेटिक टीचर फ्रंट पंजाब जिमें साथी अध्यापक हो बच्चों पढ़ाने कौम निर्माता हो समाज में सेध दें पर समाज के अजिहियां वरतारे अजिहे घटना वापर दियां ने अज 21वीं सदी के उस युग में जो असं तरक्की दियां ढींगा मारते हैं की सोचते हो कि अध्यापक होने नाते साडे समाज के जिहड़ा सदियों तो जाति पाती सिस्टम अधीन असी देखते हैं कि साडे मनुखां की जिहड़ी ढलाई आ उन्हां नूं जिवें लंबे समय तो जातां दे विच वंड के इस ढंग दे नाल कीती जांदी आ कि जिहड़ी वड्डे होण दी धौंस आ गई वो उन्हां दे दिमागां दे विच हुंदी आ ते उसे तौंस दे अधीन जिहड़ियां अखौती सो काल्ड असी नीवियां जातियां कह दिंदे आ असी उन्हां विचारां दे धारनी आ जिहड़े कि मनुखता दे समान होण दी गल करदे आ कि कोई जात उच्ची जां कोई जात नीवीं नहीं हैगी सारे मनुख ने जिहड़े इस धरती दे उपर बराबर ने इत्थों दे जिहड़े कुदरती सोमे ने इत्थों दा जिहड़ा हर तरह दियां सुख सहूलतावां नेगियां सिक्ख्या सेहत आ उन्हां दे उत्ते सारिआं दा बराबर दा हक बणदा गा पर इह लटेरा प्रबंध जिहड़ा कि उस लुट्ट दे उत्ते आधारित आ ते दो बकायदा तौर ते जमातां दे विच वंडिआ होइआ इक मलक भागुआं दी जमात आ इक भाई लालूआं दी जमात आ उहदे विच उन्हां लोकां नूं जिहड़े कि आर्थिक तौर दे उपर नीवें आ गे उन्हां नूं इदां जाति तौर दे उपर ते आर्थिकता दे आधार दे उपर आ जिहड़ा समाज दे विच उहनां दा हर पक्ष तों दमन कीता जांदा गा इही गल्लां ने जिहड़ीआं उह साडी जिहड़ी सिक्ख्या उह वी अज तक लोकां दे दिमाग दे विचों आ जिहड़ा कढ़न दे विच असफल रही हैगी। बूटा सिंह बारे जो सुनते हैं कि बूटा सिंह बहुत भोला इंसान से जोड़ा अच्कल जिंदगी जंग हार गया उस कटापे की भेट चढ़ गया मेरे नाल भाई बहाल सिंह ने जोड़े कल दमनजीत जोड़ा अज जिंदगी दे मौत की लड़ाई रजिंदरा हस्पताल पटियाले लड़ रहा है उन्होंने मिल के आए ने दमनजीत की गल्ला करता है उन्होंने सारा वर्तारा की वापर है वो बहाल सिंह तो सुनते हैं। पंजाब उपर उपरों देख तो ए लगता भी इतने पिंड बहुत भाईचारा गा पर एक महीने के ही जात पात नफरत कुटमार ते कतल दी तीजी घटना गई 11 जनवरी नू पिंड रल्ला जिला मानसा दे विच एक औरत नू जात पात हंकारी मजदूरां दे महल्ले च वड़ के कार थल्ले कुचल दिंदे ने 28 जनवरी नू जिला मलेरकोटला दे पिंड मोराली दे विच एक तनाड़ बंदा एक बच्चे की क्रूरता दे नाल कुट कुट के वाह तोड़ दिंदा ते हुण 7 फरवरी नू मगर सिंह दारा सिंह ते उहदा पूरा परिवार बूटा सिंह ते दमनजीत
दो दलित नौजवानों बहुत तसीहे दे के दरिंदगी दे नाल उन्हां ते तशद्दुद करदा। जदों असीं कल रजिंद्रा हस्पताल पटियाला दे विच दमनजीत नूं मिले तां उहने आपदी हड्डबीती सुनाई। उहने दस्सिया कि असीं बकरियां चारदे आं, मैं दसंबर 2022 दे विच 70,000 रुपया 2 रुपए सैकड़े ते लै के 15 बकरियां आराम करन दे नाल सांझियां पाईआं। तां पिछले एक हफ्ते तो मैं ब्याह च सीगा, मेरी चाचे दी कुड़ी दा ब्याह सीगा, तां मैं बूटा सिंह नूं अपनी थां बकरियां चारन वास्ते दिहाड़ी ते रख लिया। 7 फरवरी नूं बूटा सिंह दा लास्ट दिन सीगा, उस तो बाद उहने मकानां दा कम ते होर घरां दा कम करन लग जाणा सीगा। जदों 7 फरवरी नूं बकरियां घर आईआं तां असीं देखिआ कि बीटल नसल दा एक पट्ठ, मेल पट्ठ गायब सीगा। इह खास किस्म दी अंबरसाही पट्ठ दी नसल दा पट्ठ सीगा। तां असीं 5 जणे मेसी, जग्गी, दमनजीत, मैं ते रामकरन असीं जिहड़ा हैगा उहनूं नहर ते लभण चले गए। असीं उत्थे लभिआ तां उत्थों ना लभी, तां जग्गी ते मेसी नहर ते रहि गए, ते असीं 3 जणे रामकरन, दमनजीत ते बूटा साडे नाल ही बकरियां चारदे मग्गर सिंह दे घर पुछण चले गए। दमनजीत दसदा कि उहनां दा चवारा बाहर खड़िआ पूरा दिखदा, ते उप्पर चवारे दे विच उहनां दे रिश्तेदार ते मग्गर सिंह दे मुंडे दारू पी रहे सीगे। असीं मोटरसाइकिल खड़ाया, वार खड़का के असीं हाक मारी, बाबा वार खोली, तां अंदरों जिवें बाबा सानूं डीक रिहा होवे, ते उहने कहा वी उतरे मुंडियो हुण उह आ गए। उह चवारे चों बहुत तेजी नाल उतरे। दमनजीत दसदा कि असीं उहनां दे उतरन दे तरीके तों डर गए, ते असीं आपदा मोटरसाइकिल मोड़िया ते वापस असीं इकदम उत्थों निकल ले। जदों असीं आपदा मोटरसाइकिल सड़क ते लिआंदा, रामकरन चला रिहा सीगा, बूटा विचाले बैठा सीगा, ते दमनजीत मांगर बैठा सीगा। तां उहनां ने मग्गर सिंह दे घरों गड्डी बहुत तेजी नाल निकली ते उहनां दे पिछे ला ली। जदों उह नहर दे कोल पहुंचे तां गड्डी बराबर ला के मग्गर सिंह दे लड़के ने दमनजीत दे सिर 'च राड़ मारी, तां मोटरसाइकिल डिग पिया। डिगण सार रामकरन कणकां बीजी भज लिया, ते उहनां दोनां नूं, बूटा सिंह ते दमनजीत नूं, उत्थे ढा लिया ते कुटणा शुरू करता, राड़ां नाल, हाकियां नाल, डांगां नाल उहनां नूं कुटणा शुरू करता। मगर 2 मोटरसाइकिलां ते 4 बंदे होर आ गए, ते जदों उहनां नूं घड़ी सिक्के उह कार 'च लद्दण लगे तां मग्गर सिंह आ गया। मग्गर सिंह ने कहा इहनां नूं होर कुट्टो, उहनां नूं होर कुट्टिया ते फिर गड्डी 'च सट के घर लिआंदा गया। दमनजीत दसदा सानूं बोरियां वांगू खिच के फिर थल्ले ला लिया घर लिया के, ते नाल दी नाल फिर कुट्टण लग गए। उहनां दी मासी घर आई हुई सी, उन्हां दी मासी दा मुंडा घर आया होया सीगा, उन्हां दे रिश्तेदार इकट्ठे होए हुए सीगे। तां घर दीआं 4 औरतां, मगर दी घरवाली, मगर दी इक कुड़ी, मगर दी नूंह ते मगर दी साली उत्थे घर मौजूद सीगियां। तां दमनजीत दसदा वी साडे लहू लहान होयां ते कुटमार करदे ते उन्हां औरतां नूं कोई तरस नहीं आया, उन्हां ने छड़ाया नहीं हैगा, उन्हां ने रोकिया नहीं वी हुण बथेरी होगी, हुण इहनां नूं जाण दो। कहिंदा उल्टा उन्हां ने अंदरों चौड़ी पत्ती वाले गड़ासे लिया के दित्ते, अंदरों चौड़ी पत्ती वाले करवाना लिया के दित्तियां। ते दमनजीत दसदा ते उह कहिंदा वी उहदा लड़का मगर दा मेरी छाती ते बहि गिआ, ते मैनूं जाती सूचक शब्द बोलण लग्गिआ कि मैं तेरे कन्नां दे पर्दे पाड़ूंगा, अगे तो थोड़ी नसल वी साडे वार मूहरे नहीं आऊगी। तां दमनजीत अगे दसदा कि उहनां दा हले वी जी नहीं भरिआ सानूं कुट के। दमनजीत कहिंदा वी मैनूं ट्रैक्टर दे मूहरले हिस्से दे नाल उरे 2 रस्से पा के बन्न लिआ जांदा, ते दमनजीत दसदा वी मेरे पैर वी धरती ते नहीं लग रहे थे, मैं लटक रिहा सीगा, ते मैनूं बन्ने पै नूं बुरी तरह कुट्टिआ जांदा। तां कहिंदा मेरे सामणे ही डंगरां मझां वाले किले दे नाल बूटे नूं बन्न लिआ जांदा। बूटा बूटे बारे दसदा दमनजीत, कहिंदा कि बूटा तां रब दा रूप आ, उह तां भगत बंदा गा, उहदा जिहने कोई कम कहता उही कर दिंदा, कदे वी उहने जवाब नहीं दित्ता, ते जिन्ने किसे ने उहनूं मजदूरी दित्ती ते उन्नी लै ली। दमनजीत दसदा कि बूटे नूं तां पैसिआं दी वी परख नहीं, उहनूं पता नहीं 10 दा नोट किहड़ा हुंदा, 20 दा किहड़ा हुंदा, 50 दा किहड़ा हुंदा। उह भगत बंदा, गऊ बंदा, बहुत कमजोर सीगा। दमनजीत दसदा वी जदों उह चाह पींदा हुंदा सी उहदे हत्थ कंबदे हुंदे सी, आम तौर 'ते उहदे हत्थ कंबदे सीगे। उहनूं किले नाल बन्न लिया ते उहनूं बुरी तरह कुट्टिआ गिआ, ते उह कूका मार रिहा, कुरला रिहागा, पर घर दीआं औरतां ते घर दा कोई वी बंदा उहदे तरस नहीं कर रिहा। ते फिर बूटा सिंह दसदा वी गंडासे दे नाल उहदी लत्त ते वार कीता गिआ ते लत्त लुटक गई, सिर्फ मास ही उहदे नाल रहि गिआ। उह कूका मारदा रिहा, तड़फ रिहा सीगा, उह किले नाल बन्निआ, लत्त उहदी वड्डी गई सी, ते खून टूटी वांग खून लत्त 'चों चोर रिहा सीगा, छप्पड़ लग गिआ सी खून दा। तां फिर बहुत जोर दे नाल उहदे सिर 'च राड़ मारी गई, जिहदे नाल उहने इक कूक मारी, उस तों बाद उह धरती ते ढह ढहरी हो गिआ। उस तों बाद विच उहनां ने सरपिंड दे सरपंच जो SC कैटागरी विचों आ जरनैल सिंह नूं बुलाया। जरनैल सिंह आया, उहने आ के देखिआ तां दमनजीत दसदा वी मैं उहनूं कहा वी असीं चोर नहीं हैगे, मैं थोड़े फलाणे मिस्त्री नूं जाणदा गा, तुसीं उहदों पुछ लो, असीं चंगे बंदे हाँ, असीं कबीलदार बंदे हाँ, असीं किरती बंदे हाँ। पर सरपंच ने सरपंच
उस जावर परिवार के नाल मिल गया। दमन जी दसदा भी जो सरपंच आया उदू बाद मगर के मुंडे ने खिड़की का शीसा तोड़िया तो मगर ने कंध ढाही। वह आपसी गल्लां कर रहे थी भी जे किसी ने देख लिया तो आप इन्हों चोरी का केस बना देंगे, नहीं आप इन्हों नहर सुटियावे। तो दमन जी दसदा फिर सानू गड्डी च लद लिया गया, असी गड्डी दे विच पैर लुटक रहे थे तो मूहरे सरपंच बैठ गया तो एक बंदा उन्हें चलाउन लग गया गड्डी नहर ते लिया गड्डी। गुजरां कोल दी एक वड्डी नहर लंघदी आ जिहड़ी नहर इहदे घर तो 3 किलोमीटर दूर आ मगर दे घर तो। उत्थे जिहड़ा रामकरन भज्जिया सीगा उहने लोकां दा कट कर रख्या सी तां उत्थे जो कट देखिया तां उह गड्डी नूं अग्गे भजा के लै गई। तां मांगर गुजरां पिंड दे लोकां ने भी गड्डी ला ली। दमन नहीं दसदा भी गुजरां पिंड दे विच राह च इहनां ने गड्डी हौली कीती भी सानूं सुट्टना चाहुंदे सी भी असीं पिंड गुजरां दी सड़क ते इहनां नूं सुट जाईए, पर मगर लई गड्डी इहनां नूं उपरा जाण करके इहनां नूं भजाउणी पै गई गड्डी। फिर इह घराटां दे उपर दी पातलां संगरूर रोड ते आ गए तां खड़ियाल कोले आ के गुजरां वाली गड्डी बराबर आ गई। उन्होंने बथेरा रौला पाया भी गड्डी रोको गड्डी रोको, पर इन्होंने गड्डी होर तेज़ करती। मौड़ा का पुल चढ़न तो पहले एक पिंड राह मुड़ता गा, सड़क मुड़ती आ, उस सड़क इन्होंने पिंड में पा ली तो पिंड वाली कार को भुलेखा दे गई। जी पिंड गुजर वाली कार से वो महिला चौंकी पहुंची, उत्थे जाके उन्होंने रिपोर्ट कराई भी साढ़े दो बंदे मगर सिंह मौड़ा पिंड के बंदे ने फड़ रखे ने, वो घरे ने इस वक्त। तो दमन नहीं दसदा भी जदों गड्डी घरे लिया के उन्होंने बारहवीं रुकी मगर सिंह सरपंच जरनैल सिंह मौड़ा पिंड का सरपंच जरनैल सिंह एकदम टाकी खोल के भज गया तो सानू अंदर उन्होंने बेड़े से सिट लिया उन्होंने। तो काफ़ी देर बाद पुलिस के दो मुलाजम आए। दमन जी दसदा भी उदों तक मैं होश में सीगा तो मैं पुलिस मुलाजम ने कहा भी असी चोर नहीं है। मगर सिंह ने पुलिस ने कहा भी यह चोर ने साढ़े पाड़ ला रहे थे। दमन जी का भी मैं पुलिस वाले ने कहा भी असी चोर नहीं है जी, असी तो सर बस बकरी पुछना आए थे। तो पुलिस वाले ने कहा भी इस हालत तो यह पाड़ ला नहीं सकते, बूटे की यह लत का हाल यह किवें हो गया। तो बक मगर कहता जी यह गेट तो डिग के होया। पुलिस वाला कहता जी गेट तो डिग के लत टुट सकती आ, लत अलग किवें हो सकती आ। फिर दमनी कहना भी पुलिस ते मगर सिंह ने आपसी कटमेंट की, उस तो बाद कूड़े वांग दमन जी ते बूटे नूं पल्ली च लपेट के मगर दे परिवार ने पुलिस की गड्डी च रखता। तो पुलिस ने उन्हां दोषी जाबर परिवार को कुछ नहीं कहा, ना गिरफ़्तार किया, तो उत्थों सानू सनाम हस्पताल वल लिया। दमनी दसदा जदों सनाम असीं पहुँचने वाले से उदों मैं बेहोश हो गया, तो जो मैंने दूजे दिन होश आई उदों मैं जिंदरा हस्पताल दे विच सीगा। यह जिहड़ा जबर आ यह कोई मध्य युगी का जबर नहीं सुना रहे, यह अज दी हुई घटना गई, अज दे समें च हुई घटना गई। तो जदों इत्थे दे लोग कहिंदे ने भी इत्थे भाईचारा गा, इत्थे पिंडां च एकता गीता इहो जिहा कुछ नहीं हैगा, तो यह जात पाती जबर सानूं दिखाउंदा गा कि किन्ना जाति जबर पिंडां दे विच पिया। यह लगातार हो रहा, जदों कोई हक जताई करता, जदों कोई आपदी चीज़ गवाची कोई चीज़ प्रकाश तो मंगण की हिम्मत करता तो वह तो वह कतल कर देंगे। यह जिहड़ा जबर हो रहा यह रुकना चाहिंदा, यह रुक तो सकता गा जे इस यह क्राइम करन वालियां ते इन्हां नूं सख्त तो सख्त सजावां मिलन। जिहड़े भी मुलाजम सरपंच कोई भी इस क्राइम च इनवॉल्व आ उन्हां नूं भी सजावां होण, तां कि अगे तो मुलाजम भी सही कम करन, पंचायत सरपंच भी अपनी जिम्मेवारी वधिया निभाउण। ते इहदे विच ऐ नहीं देखना चाहिंदा भी जेंडर औरतां ने जां मर्द ने, भी औरतां नूं तां नहीं फड़ना बंदे नूं फड़ लो, इह च ऐ नहीं देखना भी प्रकाश नूं फड़ लो SC नूं छड़ दो। जिहड़ा भी इहदे क्रिमिनल आ चाहे वह कोई जेंडर आ चाहे वह किसी कटक दा संबंध आ उहनूं उहदे ते कारवाई होनी चाहीदी आ। जे क्रिमिनल क्राइम करन वालियां नूं सजावां होणगियां तां ही अमन कानून लागू होगा ना। जे क्राइम करन वाले आपदे असर रसूख आ के बचते रहेंगे तो यह जो क्राइम होंदे रहेंगे, इस करके उन्होंने सख्त सजावं दित्तियां जाण तां कि पिंड दे विच उस इलाके दे विच यह मिसाल पैदा होवे भी उन्होंने यह जबर किया सी, वह सारा टब्बर अंदर आ वह सज़ा पा रहा, उन्होंने क्राइम किया सी, तां कि अगे तो लोग इह तों तौबा करन ते समाज दे विच अमन शांति लागू होवे। ते हुण मैं उन्हां दी पूरी डिटेल विच नहीं जावांगा क्योंकि उस वीडियो दे विच सारा ही अता पता दस्सिया होया है। सिर्फ मैं जनता दे रूबरू हो के एक रजोई करना चाहुंदा हां कि बिल्कुल मैं पहला भी इन्नी गल कही आ कि जेड़ा एक लफ्ज आपां वरतदे आ कड़म चौधरी वीरो कड़म चौधरी कोई भी हो सकता है, कोई भी थोड़ा जा जर जिन्हों असी कह दें ना जरन
शक्ति सुनन शक्ति जरना भी चाहिए आ सुनना भी चाहिए क्योंकि हुण उस वीडियो दे विच जे केवल तो केवल आप कहांगे कि खौरे जटा नूं आपां कहने आ कड़म चौधरी जां कहंदे आ जटा नूं कहने आ उहदे विच एक ऐसी भाईचारे का सरपंच भी आ जिस वीर ने हा दा नारा मारन की बजाए उन्हां कड़म चौधरियां का साथ दिता जाने कि जिहड़ा वो सरपंच है ऐसी भाईचारे चों बनिया ते जिन्हां दो वीरां नूं गड्डी च पा के कड़म चौधरी कितें दूर ले जा रहे हैं कि इन्हां दा मलिया मेट इन्हां नूं कीता जावे इन्हां दा कतल करके मार दिता जावे जां नहरे रोड़ दिता जावे जां किसी सड़क ते वीरान जगह दे विच इन्हां दीआं लाशां नूं सुट्टिया जावे क्योंकि मैं ज़्यादा डिटेल्स नहीं जाना वो वीडियो तुहानूं मैं दिखा देनी है पहला ही तुसीं देख लेनी है पर अफसोस हुण उस जिहड़ा ऐसी भाईचारे का सरपंच बनिया होया कड़म चौधरियां का हथ ठोका हुण तुसीं मेरे भी जिहड़े ऐसी भाईचारे के लोग ने मैं उन्हां नूं भी दसना चाहुंदा हां जिहड़े वीर अखौती शूद्र है वर्ण जिहड़ा आ उन्हां दा शूद्र ही आ पर चलो चाहे इसनूं असीं सरकारां दी चाल कह दीए जां कुछ उन्हां लोकां दी चाल कह दीए कि उन्हां नूं जरनल बना दिता आपां नूं वैसी भाईचारे दे विच फिट कर दिता पर मैं उन्हां नूं अखौती जिहड़े शूद्र ने जां जिहड़े जरनल शूद्र ने मैं उन्हां वीरां नूं बेनती करदा आ कि भराओ तुसीं कहिंदे जे कि भाईचारा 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 कायम रहना चाहिए आ चंगी गल है इहदे विच कोई दो राय नहीं है वेखो आपां सारे ही लोग परमात्मा नूं मनन वाले लोग आ परमात्मा ने सानूं भेजिया आ ते इक्को जिहा बना के भेजिया ठीक है अमीरी गरीबी का पाड़ा जिहड़ा आ वो हले मुश्किल आ नहीं मिटना ते मन के जे मिटाउणा भी होवे ते असीं किसे नूं मार के मिटा नहीं सकते इस करके मैं जिहड़े जनरल भाईचारे दे लोक ने जिन्हां नूं अंदर खाते शूद्र ने पर बाहर जनरल होण दा दिखावा करदे ने मैं उन्हां वीरां नूं बेनती करदा कि भराओ फिर तुसीं कहिंदे जे कि डॉक्टर गुरिंदर सिंह जां होर जिवें कृष्ण लाल चौधरी जी जां होर जिहड़े समाज सेवी भरा बोलदे आ तुसीं बोलण दा मौका देंदे ते उह बोलदे आ क्यों देंदे जे मौका क्यों देंदे जे धड़ल्ले नाल उत्थे पहुँच जाओ वीडियो वायरल हो रही आ साढ़े वाले समाजिक हलचल चैनल पर भी वीडियो चलनी है तो भराओ कोशिश करो मारो हंबला हंबला मार के उस जगह पर पुज जाओ तो जिन्हां लोकां ने माड़ा कर्म किया आ उन्हां गरीबां नूं एक दा ते कतल हो गया आ दूआं दीआं कोई लत्तां बाहां टुटियां ने ते वीरो उन्हां नूं सज़ा सगो तुसीं कराओ हुण चलो एक सलाहुण योग हैगी है गल लखां सधाणा वह भी वीर गरीबां दे प्रति बोलदा है चाहे उहदे मन विच कुछ भी होवे इस गल दे नाल मैं सहमत नहीं हाँ क्योंकि जिहड़ा मैदान विच उतर आया ना उत्ते विश्वास करना पैणा करना भी चाहिए मैं अपनियां नज़रां दे विच जिन्ना चिर जनता की कचहरी विच रूबरू नहीं होया मैनू भी कई लोगों ने गलत समझिया पर मैं गल जरूर कहना हुन्ना कि वीरो जिस बंदे नूं तुसीं मिले नहीं उन्हूं मिल लो उन्हूं मिलो मिल नहीं सकदे ते उहदे नाल फोन ते राबता कायम करो क्योंकि राबता कायम होवेगा ते असीं एक दूजे दी शब्दां दी जिहड़ी मैं खुशबू कह दिंदा शब्दां दी जिहड़ी खुशबू जां बदबू
एक मूँह की बदबू होंगी है जिदा कि किसी के मूँह के हवाड़ निकली तो कईयां दी बहुत माड़ी होंगी है, कईयां दी थोड़ी जी घट होंगी है, पर शब्दों के भी कितना कितना बदबू आ जाती जो असी किसी के प्रति माड़ा शब्द बोलते हैं या किसी नूं असी लताड़न की गल करते हैं, किसी के मान सम्मान नूं ठेस पहुँचाउण की गल करते हैं, तो फिर साडे शब्दों के भी जिहड़ी बदबू आती है। फोन दे राहीं भी वीर जी आप एक दूजे नाल राबता कायम कर सकते हैं। सारे वीर तुसी सूझवान जे कि जो पंजाब का माहौल आ वो तो जग जाहिर आ, तुहानूं भी पता आ सानूं भी पता की रौला पाईए। तो जे वीरो इदां ही गरीबां दीआं लत्तां टुटदीआं रहीआं, गरीबां दे मकान ढहिंदे रहे, गरीबां दे उपर अत्याचार हुंदा रहा, कतल हुंदे रहे, तो फिर वीरो पंजाब एक किवें होवेगा? क्योंकि साडी सारिआं दी मनशा तो यही है ना कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सभे असी भाई भाई, माफ करना कई मौके जैनी भाई कह देंगे ने, बोधी भाई भी कहते हैं कि साडा नाम नहीं तुसीं कितें लिया। नहीं जी, वेखो मैं हर एक पंथ नूं हर एक धर्म नूं पढ़न की वह कोशिश की है। चलो हुण तक भी मैं मेरी कोशिश है कि मैं ज़्यादा पढ़ सकूं, ते जिन्नी भी वो मालक दी दाते दी मर्जी होई मैं ज्ञान इकट्ठा करन दी ना कोशिश करता रहना है। ते आपां सारे कट्ठे होइए, कट्ठे हो के मेरी बेनती इहो आ कि जो तुसी कहिंदे जे कि फलाना फलाना साडा मतलब सानू माड़ा बोलता है, साडे वर्खलाफ बोलता है, तो वीरू फिर जबै बाण लागो तबै रोस जागो, है ना? इहदे विच कोई शक नहीं है। तो जदों किसी के उपर चोट वजदी है तो कोई तो ऐसा अपनी जागदी जमीर वाला गैरतमंद इंसान तो हुंदा ही है ना, फिर बोलता है। तो आप चाहते हैं कि आप सारे ही क्यों ना जागदियाँ जमीर वाले बन जाइए। जिथे भी कोई माड़ा आंसर इस तरह का पैदा होंदा है वीरो, तुसी जाओ तो जाके उन्नू सोधा लाओ, फिर कानून के हवाले करो। मेरा मतलब सोधा लाने का यह नहीं है कि तुसी भी किसी नूं मार दिओ कतल कर दिओ, क्योंकि कानून आ, बाबा साहब भीम राव अंबेदकर साहब जी का कानून आ साडे कोल, उहदा सहारा लईए। हुण बहुत सारे वीर ने भी कहना कि जे बाबा साहब का भरा ना लैंदा तो फिर तेरे बंदिआं नूं छत्र को वजदे आ, फिर वजणे आ। जदों ये लोग अपनी जमीर नूं जगाउंदे ही नहीं, अपना काम किसी के उपर छड्ड दिंदे आ कि फलाना बंदा साडा काम करूगा, तो वीर फिर इन्हां नूं छत्र वजणे वजणे, क्योंकि सानू किसी के उपर डिपेंड नहीं होना चाहिए। अपने उपर सानू विश्वास होना चाहिए कि असीं आ कम कर सकते हैं। मान के चलो एक गल होर ऐड कर देवां, इस पंजाब दे विच सारे ऐसी भाईचारे नू वागडोर मिल जाए कि तुसी पंजाब दा राज भाग सांभो, ते बदकिस्मती होवेगी कि जे मेरे वर्गे विच लोग ना होणगे, जे उहो हथ ठोके लोग होए तो उन्होंने फिर उहो गल करनी है कि भाजी राज आपां जरूर करदे पए आ, पर इन्हां दी नुमाइंदगी जिहड़ी इस राज दी इस ताज दी तुसी करो। अल्लाह ताला, मेरा वाहिगुरु, मेरा राम, मेरा गौड़ साडे लोकां नूं वो मौका देवे, और उस मौके दे विच साडे वर्गे लोग होण, फिर दसांगे राज किवें चलदा। ते मैं बहुत सारीआं वीडियो दे विच पहलां वी इह गल कही आ, कोई हिंदू राष्ट्र मंगदा आ उहदा धन्नवाद आ, कोई खालिस्तान मंगदा उहदा धन्नवाद आ, वख वखरीआं कम्युनिटीआं जो भी राज मंगदियां उहनां दा धन्नवाद आ, पर जो असी राज मंगते हैं असी रावण राज मंगते हैं कि जिस तरह महात्मा महर्षि महापंडित महाज्ञानी लंकापति रावण ने राज किया, वो राज साडे विच आवे। बाकी गुरुआं दी बाणी है साडे कोल, गुरुआं दी बाणी दे आधार ते राज होना चाहिए है, असी इस तों भी मन करनी है। और गुरु साहब ने भी महात्मा रावण की
श्री गुरु ग्रंथ साहब जी के उन्होंने पुस्तक जरूर की है, ये कोई दो रह नहीं है। तो बस यो मैं इन्नी गल कहना कि आपे हो के भीरों उन्होंने वीर की मदद करो। तो वीडियो तुम वाच के कमेंट जरूर करो, वीडियो ना लंबी हो जाती है, मैच उन्हें छोटी तो छोटी हो गए, पर इस वीडियो वेख के जरूर वाच के अपनी राय जरूर दियो सानू, ताकि तुहाडी राय जिहड़ी आ उह सानू होर काम करन वास्ते, होर जनता की आवाज़ नू बुलंद करन वास्ते, लोकां दी आवाज़ नू बुलंद करन वास्ते साडा मनोबल वधदा आ। तुहाडा धन्नवाद है जी, तुसीं समाज कल्चर चैनल नू अपना प्यार ते माण बख्शिया। दिओ इजाजत, कुलविंदर सिंह शेरगिल तुहाडा सारिआं दा तहे दिलों शुक्रगुजार, तुहाडा शुक्रिया करदा जी, शुक्रगुजार हाँ, शुक्रिया करदा हाँ जी। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जय संविधान, नमो बुद्धाय। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।